सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। आपको कुछ समझ आया? दरअसल ये एक पेरेग्रिन फैल्कन का हमला है, जिसे रॉकेट पक्षी भी कहा जाता है, क्योंकि ये दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है, जिसकी स्पीड 390 किलोमीटर पर आवर है। ये पक्षी इतनी तेजी से शिकार करता है कि आपको स्लो मोशन वीडियो को भी स्लो करना पड़ेगा। ये खूंखार फैल्कन अपने से बड़े पक्षियों का शिकार भी कर सकता है, और यहाँ तक कि ईगल से भी ये फैल्कन नहीं डरता। जब ये उड़ते हैं तो इनका शेप एक फाइटर जेट की तरह होता है। अमेरिका के B-2 बॉम्बर एयरक्राफ्ट का डिजाइन इसी पक्षी से इंस्पायर्ड है। नॉलेजेबल और साइंस रिलेटेड वीडियोस के लिए फॉलो करें।